ये है आई स्मार्ट 110 जिसका हमने इंजन के अंदर करेक्शन किया था। और यहाँ पे जो इसमें इंजन है वो पूरी तरीके से रिवूल हो चुका है। और ये हमने इसके अंदर जो सिलेंडर है वो पट्टे वाला सिस्टम किया था इसके अंदर। और उधर की साइड में आपको चलकर दिखाने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे भी दिखाने की कोशिश करें तो यहाँ पे हमने ये टेस्टनर लगाया है और ये वाला किट इसके अंदर दूसरा इंस्टॉल किया है। इसके अंदर है जो बेहतरीन आवाज़ वाला सिस्टम है, यानी कि बाइक के अंदर एकदम जैसे कंपनी के अंदर से साउंड आता है उस प्रकार का साउंड इसके अंदर इंक्रीज़ हो रहा है। जैसे मैं बाइक को आपको स्टार्ट करके दिखाऊँ तो यहाँ से मैं बाइक का सेल्फ लेता हूँ तो एक सेल्फ के अंदर स्टार्ट है और बिल्कुल स्लो के अंदर स्टार्ट है बाइक। तो आप यहाँ पे देख सकते हो या सुन सकते हो बाइक का कुछ इस प्रकार का साउंड है। और बेहतर जो इसकी आवाज़ का सिस्टम है वो एकदम शानदार हुआ है बाइक के अंदर। तो इस प्रकार से आप देख सकते हो। और अपनी जो आई स्मार्ट 110 बाइक किसी भाई के पास या किसी मैकेनिक के पास बाइक ऐसी आई तो उसका आप इस प्रकार से करेक्शन कर सकते हो। और इससे पहले हमने एक पूरा जो पट्टे फिटिंग का वीडियो बनाया हुआ है तो इसके आई बटन में या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक डाल दूंगा, तो आप वहां से भी उसको फुल्ली देख सकते हो। और हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में भी आई स्मार्ट 110 सीसी टाइमिंग चेंज सॉल्यूशन को लेकर वीडियो बनाया हुआ है, तो आप वीडियो को वहाँ से भी देख सकते हो। तो ये है 110 और इसका पूरी तरीके से इंजन हल हो चुका है। और बाइक के अंदर पिकअप भी काफ़ी अच्छा आ रहा है, यानी कि जो इसके अंदर टाइमिंग चेंज प्रॉब्लम को लेकर हमने इस इंजन को खोला था और इसके अंदर क्रैंक का बेरिंग है वो भी टूटा हुआ है। भाई वीडियो कैसा लगा? यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि बाइक के अंदर जो इंजन साउंड की प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो चुकी है।